एक दिन कृष्णा और किट्टी बर्फ में एंजॉय कर रहे थे। वह बहुत खुश थे और बर्फ में खेल रहे थे। तभी वहाँ एक बड़ा सा वुल्फ आ जाता है और किट्टी को परेशान करने लगता है। फिर कृष्णा को बहुत गुस्सा आता है। कृष्णा वुल्फ को मजा चखाने के लिए उससे फाइटिंग करने लगते हैं। तभी वुल्फ कैटी पे हमला कर देता है। फिर कृष्णा उसे श्राप देने लगते हैं कि वुल्फ तेरी सारी की सारी ताकत मैं छीन लूँगा। तो वुल्फ बहुत ज़ोर से डर जाता है और वह लिटिल कृष्णा के नीचे झुक जाता है और कहता है मुझे माफ़ कर दो, आज के बाद मैं किसी भी छोटे जीव जंतु को परेशान नहीं करूँगा। और ऐसा कह के वह कृष्णा और किट्टी से माफ़ी मांगने लगता है और बोलता है मुझे माफ़ कर दो। इसी प्रकार कृष्णा सबको माफ़ कर देते हैं। जय श्री कृष्णा।